الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تعسر وتمن بالخير. آج ہم الدرس الرابع والعشرون پڑھ رہے ہیں یعنی 24th lesson. یہاں حسب معمول پہلے حوار ہے مدرس اور اسٹوڈنٹس کے درمیان. استاد سوال کرتے ہیں, آپ میں سے کوئی پڑھنا چاہے؟ ہاں پڑھیں, ایک ایک سینٹینس آپ پڑھیں گے اور رکیں گے. افتح النافذة یا علی. بہت اچھا, افتح النافذة یا علی, اے علی کھڑکیاں کھولو. کھڑکیاں یا کھڑکی؟ کھڑکی کھولو. کھڑکی کھڑکی کھولو, یعنی ایک ہی ہے نا, تو ہم ایک ہی ٹرانسلیشن میں بھی ایک ہی لکھیں گے. ایک ہی, ایک کھڑکی کھولو. کھڑکی کھولو. علی انها لا تنفتح فقد لا تنفتح لا تنفتح انها لا تنفتح فقدي وجع مزلاجها. فقدي وجع مزلاجها اي وجع. شباش انها لن تنفتح مينس يه نہیں, یہ نہیں کھلیں گے, یہ نہیں کھلتی ہے. کیوں؟ فقط اي وجع مزلاجها, کیونکہ اس کا اس کی چٹکی ٹیڑھی ہوئی ہے. ٹیڑھی ہوئی ہے, ہاں بالکل, کیونکہ اس کی چٹکی جو ہے مزلا جمع آتی ہے مزالیج. کیا آتی ہے جمع؟ مزالیج. مزالیج لکھو, نوٹ کرتے جاؤ. مزالیج میم زا الف لام یہ اور جیم. مزالیج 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 مینس دروازے پر جو سلائڈنگ بولٹ ہوتی ہے نا, سلائڈنگ بولٹ مینس جو جس کو آپ ہاتھ سے بند کرتے ہیں. مزلاج اور دوسرا ورڈ ہے مگلاک. دوسرا ورڈ کیا ہے؟ مگلاک. مزلاج مینز وہ چپٹی جو آپ ہاتھ سے کھولتے ہیں. مگلاک مگلاک مینز وہ چپٹی جس کو آپ چابی سے کھولتے ہیں. مگلاک میم غین لام الف قاف مگلاک, یعنی وہ مگلاک میم غین لام الف قاف مگلاک مینز وہ چپٹی جو آپ کس سے کھولتے ہیں؟ چابی سے. یعنی جیسے آج کل کے مین ڈور پہ جو لگاتے ہیں نا ہم, وہ اس کو جو ایک بڑی سی چپٹی بنتی ہے اور اس میں تالا بھی ہوتا ہے جو آپ بند کرتے ہیں, تو آپ اس میں چابی سے بند کرتے ہیں تو نکلتے ہیں, تو اس کو ہم مگلاج کہیں گے, اس کو مزلاج نہیں کہیں گے. جو کھڑکی میں وہ سمپل سی چپٹی لگتے ہیں اس کو مزلاج مزلاج بولتے ہیں, جو اوپر نیچے ہاں یا دائیں بائیں جس کو آپ لے جائیں, اگر آپ نے چٹکی الٹی رکھی ہو تو دائیں بائیں آپ اس کو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیے. تو مدرس کیا کہتا ہے پھر؟ وجہ مینس یہ ٹیڑھی ہو جانا, الٹی ہو جانا, خراب ہو جانا, ٹوسٹ ہو جانا وغیرہ, بینٹ ہو جانا, کرو ہو جانا. شاباش. الا یمکن تقویم ای وجہ جی ہی. ہاں سے پہلے جب زیر والا حرف ہے تو اس کو اس کے نیچے بھی زیر پڑھتے ہیں. ای وجہ جی ہی تقویم وجہ جی ہی. ای وجہ اس کا مصدر آ گیا ای وجاج, یعنی جیم دو ہیں ان کے درمیان ایک الف بڑھا دیا گیا, یہ ادغام جو تھا وہ بریک ہو گیا تو بن گیا ای وجاجن ای وجاج. شاباش. تقویم و ایوجاج. ایوجاج مینز اس کا ٹیڑھا پن, اس کا اٹ از کروکڈنس, اٹ از کروکڈنس, اٹ از اٹ از اٹ از بینٹ, اٹ از کرو, ہاں اٹس ٹوسٹڈ, اٹس ٹوسٹڈ, اٹس ٹوسٹڈ. کیا اچھا تقویم و ایوجاج مینز تقویم کہتے ہیں ہم, تقویم کہتے ہیں کیلنڈر کو بھی کہتے ہیں تقویم. تقویم کہتے ہیں امینڈ کرنا, اریکٹ کرنا, کریکٹ کرنا, ٹھیک کرنا, اس کو بولتے ہیں تقویم. جی سر. الا یمکن تقویم اعوجاجہ, تقویم اعوجاجہ کیا
क्या इसका टेढ़ापन जो है ठीक नहीं किया जा सकता? अली क्या जवाब देता है? हावलना हमने कोशिश की थी हावलना हमने कोशिश की वलम वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक क्या माने है वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक लेकिन हम इसमें कामयाब यानी लेकिन ये मुमकिन ना हो सका यानी वलम नतमक्कन तमक्कन या तमक्कन मिन मीन्स कैपेबल होना या ताकत होना कुछ करने के लिए नतमक्कन मिन ज़ालिक यानी हावलना हमने कोशिश की वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक लेकिन हम नहीं कर सके इसको वलम नतमक्कन मिन ज़ालिक लेकिन हम इसको न कर सके शबाश फिर मुदर्रिस इस मसले से अपनी तवज्जो हटाकर दूसरी तरफ तवज्जो कर लेता है कि किसी को कहता है क्या कहता है वजहु का मुखमरुन या अहमद मुह नहीं मुह मीम हाई मुह मर्रुन आप दौड़ते जाते हैं आप अल्प तजदीद और ये इसको ठीक तरह से नहीं पढ़ते हैं वजहु का मुह मर्रुन या अहमद आपका चेहरा क्या है मुहमर सुर्ख रेड इहमर्रा से निकला है इहमर्रा रंग है जी सर अहमर किसको बोलते हैं रंग को इहमर्रा मीनस सुर्ख हो गया मुहमर मीनस आपका चेहरा जो है लाल हो गया है या अहमद आपका चेहरा लाल है कअन्नका गज़बान गोया कि आप क्या आप लग रहे हैं क्या आप गुस्से में है आप गुस्से में है कअन्नका गज़बान शबाश अहमद क्या कहता है नعم لقد أغضبني جعفر بسخريته مني بسخريته क्या है بسخريته مني शाबाश नعم हां मैं गुस्से में हूं क्योंकि जी सर لقد جعفر मेरा मजाक उड़ाता है नहीं ये तो ये कौन से ट्रांसलेशन है लकद अगज़बनी मुझे गुस्सा दिलाया जाफरो किसने जाफर जाफर ने गुस्सा दिला दिया अच्छा किससे बी यानी जरिया किस जरिए से किस वजह से किस सबब से बेसुक्रियत ही मिन्नी कि उसने मेरा मजाक उड़ाने की वजह से मजाक उड़ाने मेरा मेरी मजाक मेरा मजाक उड़ाने की वजह से तो टीचर क्या कहता है देखिये टीचर क्या कहता है शबाश पड़ी कुम वतवज़ा शबाश माने खड़ा हो जा और वुज़ू करो शबाश खड़े हो जा और जाकर वुज़ू करो वतवज़ा या शबाश या यानी फिर जाफर फिर ये तीन क्या ये डॉट क्या बता रहे हैं यानी और भी कुछ बताया नहीं अब या जाफर जो बताना था इसको इसने तो या जाफर बता दिया तो फिर तीन डॉट क्यों डाल दिया शाबाश क्योंकि मुदरिस ने कुम वतवज़ा अहमद को बोला अहमद ने कहा ना इसने मुझे गुस्सा दिलाया इसने मेरा मजाक किया तो इसने मुझे गुस्सा दिलाया तो उस्ताद ने कहा खड़े हो जाओ बेटा और जाकर वुज़ू करो फिर जरा थोड़ी देर ये जो है तवक्कुफ किया फिर जाफर को कहा या जाफर ए जाफर अलम तस्म कौलहू तआला क्या तुमने यहाँ कंफ्यूजन हो सकता है स्टूडेंट्स को बच्चों को इसलिए मैंने यहाँ रोका आपको कि यहाँ ये असल में कुम वतवज़ा या जाफर इस तरह भी हो सकता ना या जाफर खड़े हो जाओ वजू करो नहीं जाफर को तो डांट देनी है उसको वजू नहीं करना है वजू तो अहमद को जो गुस्से में है उसको कहना है खड़े हो जाओ जाकर वजू करो तो आपका गुस्सा ठंडा हो जाएगा लेकिन अब जाफर को डांट है देनी है लिहाजा जाफर को आप उस्ताद नए सिरे से अलग तरीके से कर रहा है मतलब एड्रेस कर रहा है या जाफर ए जाफर अलम तस्मा कौलहू तआला क्या आपने अल्लाह का वो कलाम नहीं सुना है सूरह हुजरात सूरह हुजरात में जो आया है क्या जरा पढ़ो ये आयत या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना आमनू या अय्युहल्लज़ीना
दौड़ना नहीं है, भागना नहीं है, या अय्यो हल्लदीना आमनु, ए ईमान वालो, ला यस्खर कौमुन मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरन मिनहुम, खैरम खैरम क्या पढ़ेंगे, खैरम मिनहुम, क्योंकि नून का ये तजदीद का नून जो आएगा इसमें, इसके बाद मीम है तो इसको मिलाकर पढ़ना, ला यस्खर कौमुम कौमुम मिन कौमिन मिन कौमिन मिन मिन असा अन यकूनु खैरम मिनहुम, कोई कौम दूसरे कौम से दूसरे कौम का मजाक न उड़ाए, हाँ ऐन मुमकिन है कि वो कौम जिसका मजाक उड़ाया जा रहा हो वो उस कौम से ज्यादा अच्छा हो जो मजाक उड़ाने वाला हो। फिर क्या है, कौम का मतलब यहाँ जो है लोग लेते हैं कि अक्सर मुफसरी ने कहा है कि मर्दों का है, क्योंकि कौम जब निशा उनके खिलाफ आ जाए तो इसका मतलब होता है क्या नाम है मर्द, अदरवाइज दोनों मुराद होंगे। जैसे अगर इतना होगा या लायस्कर कौमुन मिन कौम असा यकूनु खैरन मिनहुम, तो इसका मुराद होता है मर्द और औरत हो दोनों, लेकिन जब अपोजिट में आ गया इसके अपोजिट वला निसाउ मिन नसाइन, तो इस कौम से मुराद होगा यहाँ सिर्फ क्या, सिर्फ सिर्फ मर्द। हाँ चलिए पढ़िए, वला निसाउ मिन नसाइन असा अन यकूना इसने यकुन क्यों लिखा यहाँ पे, अन की वजह से, अन की वजह से, तो यहाँ क्यों नहीं लिखा, यहाँ भी तो अन था, कहाँ सर सर, यहाँ जो कर्सर जहाँ है यकुनून था, यकुनून था और यकुन यकूनूना था, जमा मुज़क्कर, बहुत अच्छा, तो नून गिर गया, और यहाँ क्या था असल में, यहाँ पर मबनी है, हाँ यकुन्ना यकुन्ना, ठीक है चलिए, यकुन्ना खैरम मिनहुन्ना, मुमकिन है किसी औरत को, किसी यानी ना औरतों को, औरतों का मजाक उड़ाना चाहिए, मुमकिन है जिस औरत का मजाक उड़ाया जाए वो औरत उससे अच्छी हो जो मजाक उड़ाने वाली हो, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि मर्द औरतों का मजाक उड़ा सकते हैं और औरत मर्दों का मजाक उड़ा सकते हैं, क्योंकि आयत में ऐसा कुछ नहीं लग रहा है ना, आयत में कहा गया कौमुन मिन कौमिन, मर्द अगर हम वो ट्रांसलेशन करेंगे मर्द मर्दों को, वला निसाउ मिन नसाइन, ना औरतें औरतों को मजाक उड़ाए, इसका मतलब ये क्या ये हो सकता है कि औरतें जो है मर्दों का मजाक उड़ा सकती है और मर्द जो है औरतों का मजाक उड़ा सकते हैं, नहीं, नहीं वो तो चूंकि अंडरस्टूड ही है, जब एक औरत को ये इजाजत नहीं कि वो किसी दूसरी औरत का मजाक उड़ाए तो अब उसके डिग्निटी के खिलाफ है वो किसी के मर्द के मतलब ये आए, हम जनरली भी कहते हैं ना अगर कहा वज पेट रट कहा जैन कंस मर्दस कर मतलब यह सही लड़े है तुम्हें से टांग वाले से कंस दही गया जैन इस खबर क्या बला है, इसी तरह अगर कोई मर्द औरत के साथ करेगा तो हम कहेंगे बेगरता लड़ाई करें चो से करें हमें से, तो ऐसा नहीं करते हैं, तो इसलिए जब कुरान के एक उसलूब में ये चीज भी है यानी जब कोई बड़ा बड़ी चीज से रोका जाता है, मिसाल किसी किसी ऐसी हरकत से रोका जाता है कि भाई ये काम मत करो, ठीक है, अब उस छोटे उसके छोटे साइज का काम जो है खुद ब खुद जो है ये क्या नाम है उससे रुकने का हुक्म उसमें शामिल होता है, हाँ ये कुरान का एक उसलूब है, ये कुरान का उसलूब है, इसको इंशाल्लाह ताला हम जब मैं आपको किताब असाली पढ़ाऊंगा तो इंशाल्लाह वहां एक क्लियर हो जाएगा, तो इंशाल्लाह ताला, तो इसको मैं यहां छोड़ता हूं, अब कोई दूसरा पढ़े, जाफर क्या जवाब दे रहा है, बला तो यस अस्तगफिरुल्लाह व अतूब इलैह, मैं अल्लाह से मैं तौबा कर, बला का मतलब यस नहीं, बला क्यों नहीं, क्यों नहीं, ऑफकोर्स ऑफकोर्स, हाँ क्योंकि ऊपर ऊपर सवाल था अलम तास्मा, क्या नहीं सुना है तुमने, तो जवाब दिया भला बेशक, हाँ हाँ क्यों नहीं मैंने सुना है, अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह की आवाज तू भी रहे, और मैं उसकी तरफ पलट रहा हूँ, अल मुदर्रिस खुज दफ्तरु का या अय्यूब, दफ्तरु आएगा या दफ्तर खुज दफ्तरा का,
खुज दफ्तर, क्योंकि खुज जो है फेले अमर है, अमर है, फाइलन और दफ्तर मफूल भी, खुज दफ्तर का, दफ्तर का अपनी नोटबुक लाओ, लाओ या ले लो, ले लो ले लो ले लो, टेक योर नोटबुक। तो युसल्लिम लहु दफ्तर, तो वो उसको अपनी नोटबुक देता है, यानी कौन दे रहा है, युसल्लिम का फाइल कौन है, उस्ताद, हाँ बेशक, यानी युसल्लिम लहु दफ्तर, यानी उसको जिसको हम कहते हैं ना कश्मीर में पिलवावान छूस है या दीवान छूस, उर्दू में कहेंगे उसको पढ़ाता है, उसको उसको ये देता है, अपनी कॉपी देता है, हाँ बिल्कुल। फिर क्या कहता है उसको, अराका दईफन फी नहव, तो मैंने देखा आप कमजोर हो नहव में। हाँ, यहाँ अराका जो है यह आप आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह, लेकिन मैं जरा इशारा दे के रखूंगा, अरा की दो किस्में हैं, एक अरा है रा जो है, रा से निकला है ना रा, जी सर, हाँ रा की दो किस्में हैं, एक रा बसरिया है, यानी बसर मीन्स आंख, आंख का देखना, दूसरा रा कल्बिया है, जो दिल का देखना हम कहेंगे, मतलब ये तो ट्रांसलेशन नहीं है इसका, लेकिन मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ, दिल का देखना क्या मतलब है, ये अलिमा के माने में आता है, किसके माने में, अलिमा के माने में, यानी अरा का ज़ईफ़न फिन नहवे डज नॉट मीन कि मैंने आपको देखा क्या कमजोर में, अरा का ज़ईफ़न फिन नहवे मीन्स के आप तो कमजोर, आप तो नाम में बहुत कमजोर है भाई, जैसे हम इस तरह सेंटेंस कहते हैं ना, मुझे तो आप बहुत कमजोर मालूम हो गए, नाव में आप बहुत कमजोर हैं, यजीब अलैक अन तज्तहिद, आपको मेहनत करनी चाहिए, ठीक है ना, यजीब अलैक अन तज्तहिद, अराका इंशाल्लाह आप आगे अराका पे डिस्कशन आ रही है, तो मैं वहीं पे ये ज्यादा अच्छी तरह समझाऊंगा। अल मुदर्रिस इकरा इकरा अल आयत या हामिद, तो ए हामिद एक आयत पढ़ो, एक आयत या द वर्स यानी इकरा अल आयता, रीड द वर्स या हामिद, वो हामिद बाद अल इस्तेआज़ा यौम तबयद वुजूहु व तस्वद वुजूह अफअम्मल लजीन स्वद्दत वुजूहुहुम अकफरतुम बाद ईमानिकुम फज़ूकुल अज़ाब बिमा कुंतुम तकफुरून وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, तो यौम तबयद वुजूह, उस दिन कुछ चेहरे होंगे सफेद, उस दिन नहीं जिस दिन, जिस दिन, जिस दिन वतस्वद्दु वुजूह, और कुछ सियाह होंगे, فَأَمَّا الَّذِينَ اسْفَدَّتْ وُجُوهُهُمْ, और जिन लोगों के चेहरे सिया होंगे, अकफर तुम बाद ईमानिकुम, तो उनसे कहा जाएगा कि आपने कुफर किया था ईमान लाने के बाद, यानी कहा जाएगा आपने कुफर मिलाया, यानी नहीं, मैं समझाना चाहता हूँ ना आपको, ये तो अंडरस्टूड है यहाँ, यानी कुरान के उसूल की बात हम जाकर, तो ये चीज अंडरस्टूड होती है, यानी फामला जिन नस्वतत वुजूह, तो जिन लोगों ने, जिन लोगों के चेहरे काले हो गए, युकाल मिसाल ऐसे होगा, युकाल उनको कहा जाएगा, अकफर तुम बाद ईमानिकुम, क्या तुमने ईमान लाने के बाद कुफर किया था, तो ठीक है, फज़ूकुल अज़ाब, अज़ाब का मजा चखो, चखो तकफुरून कुफर की वजह से, शाबाश, وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ, और जिन लोगों के चेहरे चमकते होंगे या सफेद होंगे, फ़ी रहमति अल्लाह, वो अल्लाह की रहमत में होंगे, हुम फीहा खालिदून, और वो हमेशा वहां रहेंगे, आल इमरान, बहुत अच्छा, चलिए अल मुदर्रिस क्या कहते हैं फिर, जाक मुस्तफा इमाम उसका, आप कोई और पढ़े, शाबाश फरत पढ़ो या इरम पढ़ो, जो भी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल-मुदर्रिस इकरा अल-हदीसु या अय्यूब, इकरा इल हदीसा या हदीसु, हदीसा, बहुत अच्छा, इकरा इल हदीसा, जल्दी जल्दी मत पढ़ो, आराम से पढ़ो, इकरा इल हदीसा या अय्यूब, ए अय्यूब जरा ये हदीस पढ़ो, हदीस पढ़ो, बहुत अच्छा, पढ़ो अय्यूब,
عن انس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه عن النبي عن النبي صلى الله عليه وسلم شباب انه نهى عن بيع الثمرة حتى يبدو صلاحها وعن نحل حتى يزهو قيل وما يزهو قال يحمر او يصفر بہت اچھا تو یہ حدیث جو ہے کس نے روایت کیا ہے انس بن مالک رضی اللہ عنہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کیا انہو کہ وہ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ہو کا فائل کو یہ جو ہے ریفر یعنی اس ہو کا یہ جو ہے لوٹ رہا ہے یہ زمین لوٹ رہی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کہ اس نے نہا ان بائی اس ثمرتی اس نے روکا ہم کو بائی اس ثمرتی میوہ بیچنے سے حتی یبدو صلاحہا یہاں تک کہ وہ کیا اس کی اس کا اچھا ہونا واضح ہو جائے صلاح مینز اچھا ہونا اس کا ویلیویبل ہونا جو ہے یبدو ظاہر ہو جائے وعنی نقل اور کھجور کے کھجور سے بھی ہم کو منع کیا کھجور بھی مت بیچو حتی یزہو یہاں تک کہ وہ یزہو ہو جائے زہا یزہو کے معنی آتے ہیں لکھے رکھو سرخی یا زردی کے بعد سرخی یا زردی کے بعد یا سرخ یا زرد کھجور کا سرخ یا زرد ہو جانا یا سرخی یا زردی کے بعد کھجور کا رنگ جو نکھر جاتا ہے نا کھجور کا رنگ نکھر جانا اس کو بھی کہتے ہیں زہا یز ہوا حتی یز ہوا حتی یز ہوا یہاں تک کہ کیا حتی یز ہوا یہاں تک کہ وہ مطلب سرخ ہو جائے یا زردی زرد ہو جائے کیلا وما یز ہو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ یز ہو کیا ہے یہ کیا آپ بتا رہے ہیں یز ہوا قال یحمر یعنی وہ تو سرخ ہو جائے گا او یصفر یا زرد ہو جائے گا یحمر او یصفر ٹھیک ہے نا یدخل المراقب المراقب فی مکتبی ساعت وجدت امس فی المصلی بعد من تحت صلاة الظهر من فقدت من تحت صلاة یا صلاة یا صلاة من تحت صلاة الظهر انتحت فعل ہے اور صلاة فائل ہے اس کا صلاة الظهر فمن فقدت ساعته يتصل فليتصل بي بعد ما ينتهي الدرس بعد ما ينتهي الدرس بہت اچھا المراقب في مكتبي میرے آفس میں میرے آفس میں ساعت ایک گھڑی شاباش وجدت امس جس کو کل پایا گیا کہاں فی المصلی مصلی مینز نہیں جا نماز پر نہیں مصلی مینز وہ جگہ جہاں آپ نماز پڑھتے ہیں کالج یا اس میں ہوتا ہے فار ایگزامپل پریئر روم ہوتا ہے نا یا مصلی ہم عید نماز پڑھنے کے لیے جو گراؤنڈ بناتے ہیں تو اس کو یا مطلب وہ عید کا جو اس کو بھی مصلی بولتے ہیں مصلی آف مسجد کے مطلب مسجد کا نام تو چونکہ اب الگ ہو گیا ہے مسجد تو لیکن اس کو بھی مصلی کہہ سکتے ہیں جہاں نماز پڑھی جہاں نماز پڑھی جائے تو یہ مصلی میں کل مصلی میں ہم نے ایک گھڑی جو ہے ہم نے پائی تھی بعد ما من تحت صلاۃ الظہر جب ظہر کی نماز ختم ہو گئی تھی اس کے بعد فمن فقدت ساعت تو جس کی گھڑی جو گم ہو گئی ہے فلیتصل بھی تو مجھ سے کانٹیکٹ کرے بعد ما ینتہی درس اس کے بعد کہ جب لیسن ختم یعنی جب کلاس ختم ہو جائے تو اس کے بعد وہ کیا کرے وہ میرے پاس آ جائے چلیے بھائی یہ تو آج کنورسیشن تھا جس کو تھوڑا سا آپ نے کیا نام ہے کچھ لوگوں کو تو پڑھنے کا موقع بھی نہیں ملا کم ہی تھا
बहरहाल तो हम तमरीन के सेक्शन पर आएंगे। यहाँ तमरीन टू देखिए आप, मिन अबवाब अल-फ़अल सुलासी, फ़अल सुलासी के अबवाब में से एक फ़अल ये भी है जिसको आप इफ़ अल्ला, जिसका माजी का सेगा इफ़ अल्ला है, इफ़ अल्ला। ज़ीदत फ़ीह हमज़तुन क़ब्ल अल-फ़ा, फ़ा से पहले हमज़ा, व ज़ुइफ़त अल-लाम, और लाम को डबल किया गया है, लाम को डबल लिखा गया है। सब समझ आ रहा है ना आपको? 3+2 कैटेगरी में, 3+2 कैटेगरी में आपने पहला पढ़ा था क्या, तफ़अल ता और फिर फा से पहले ता और फा के बाद ऐन को डबल करके, फिर पढ़ा था तफ़अल फा से पहले ता और फा के बाद अलिफ, फिर पढ़ा आपने इन का सारा यानी फा से पहले अलिफ नून, फिर आपने पढ़ा इफ्तअल यानी फा से पहले अलिफ और फा के बाद ता। आज आप पढ़ रहे हैं भाई पांचवा तकरीबन मेरे ख्याल से, हाँ, इफ अल्लाह, फा से पहले हमजा और लाम कलमा को डबल किया जा रहा है, ये है इफ अल्लाह, इफ अल्लाह, जरा पढ़ो इसको, इफ अल्लाह, इफ अल्लाह, बहुत अच्छा। यानी इसमें ज़ीदत भी हमजा तुम कबल अल फा, किसी के इससे थोड़ा शोर आ रहा है, जरा इसको एक बार बंद करके या फिक्स करके देखो, इफ अल्लाह زيدت في حمزة قبل الفاء وضعفت اللام اللام کو ڈبل کیا گیا یاتی هذا الباب في الالوان والعيوب یہ باب جو ہے یہ رنگوں کے لیے اور عیبوں کے لیے آتا ہے جیسے آپ نے بھی پڑھا مثال پہلا ورڈ پڑھا آپ نے پہلا فعل اوجا ٹیڑھا ہو گیا یعنی عیب ہے پھر آپ نے پڑھا اسی طرح محمر یا احمر مینز رنگ کا ہے सुरख ना, फिर आपने पढ़ा इसी तरह से क्या नाम है आपने पढ़ा फिर इब्यज़ा ये भी रंग है, इस्वद ये भी रंग है वगैरह वगैरह। तो रंगों और अयूब के लिए ये बाब आता है, वमिनहा और इसी से एक बाब और भी है, बाब इफ़ाला, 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 ये भी इसी से है इफ़ाला। ज़ीदत फ़ी हमज़तुन قبل الفاء فا سے پہلے حمزہ اور والف بعد العين اور عين کے بعد الف یعنی دو ہو گئے اور وضعفت اللام اور لام کو ڈبل کیا گیا یعنی یہ تین اس میں تین 3+3 کیٹیگری کا پہلا فعل افعل افعل ویاتی فی الالوان یہ تو رنگوں کے لیے آتا ہے جیسے آپ نے لاسٹ میں پڑھا جو ارم پڑھ رہی تھی اس نے ایک حدیث پڑھی تو یہاں اس میں آ گیا تھا دو ورڈ وما یزو یزو کیا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال یحمار او یسفار یحمار او یسفار ٹھیک ہے نا شباش تو اب یہ دو باب ہم ایک ساتھ اس یونٹ میں پڑھ رہے ہیں ذرا آپ اس کو دیکھئے آپ کوشن نمبر 3 کو تعمل المثال مثال پہ ذرا غور کرو احمر احمر آپ سن رہے ہیں نا جی سر احمر یحمر یحمر احمرارا یا احمرار احمرار مصدر ہے اس کا اور اس میں فاعل محمر کیونکہ مضارعہ سے بنایا جائے گا اور میم کے اوپر زبر ہے تو یہاں بھی میم کے اوپر زبر ہے یا زبر یا جو مظاہرہ کا اس کو ہٹا کر میم پیش مو لگا دیں گے تو بنے گا محمر سرخ احمر وہ سرخ ہو گیا وہ لال ہو گیا ہاں یحمر وہ لال ہوتا ہے سرخ ہوتا ہے سرخ ہو جائے گا احمرار من السرخی ہاں یا لال ہونا محمر من السرخ سمحاتی المظاہرہ پھر ان کے مظاہرہ لاؤ والمزدر ومزدر لاؤ واسم الفائل اور اسم الفائل لاؤ اب بتائیے بھئی اس پھر کیا بنے گا اس کا مظاہرہ یسفر شباش یسفر اور مصدر کیا بنے گا اسفرار بلکل یہ لاسٹ میں جو اس کے اوپر تجدید ہوتی ہے اللہ نے لام کلمہ پر جب آپ مصدر میں پہنچتے ہیں تو اس تجدید کو الگ الگ کر دیا جاتا ہے اور ان لاسٹ یعنی دو لاموں کو کے بیچ میں ایک الف ڈالا جاتا ہے احمرار اسفرار اسفر یسفر اسفرار اسفرار اور اس میں فاعل کیا بنے گا
मुस्फर्रुन मुस्फर्रुन बहुत अच्छा। इसी तरह इब्यज़ इस फर्रा के माने क्या है जर्द जर्द हो जाना जर्द हो जाना इब्यज़ यब्यज़ बहुत अच्छा यब्यज़ इब्यज़न बहुत अच्छा। और इसमें फाइल क्या बनेगा मुबयज़ुन बहुत अच्छा मुबयज़ुन। चलिए आगे बढ़े फिर है इस्वद्द यस्वद्दु यस्वद्दु इस्विदादुन बहुत अच्छा दुन। और इसमें फाइल कैसे बनेगा मुस्वद्दुन मुस्वद्दुन बहुत अच्छा। इसी तरह से आप इखजर्रा से बनाएंगे यखजर्रु इखजरारुन मुखजर्रुन मीन्स ग्रीन हो जाना इवज्जा आपके आपने पढ़ा इवज्जा यवज्जु इवजाजुन मुवज्जुन मीन्स टेढ़ा हाँ शाबाश। अब क्वेश्चन फोर देखिए भाई इसी दूसरे बाब से 3+3 कैटेगरी में इस फारो लेकिन जब मजदर में लाएंगे आप तो ये अलिफ जो है ये या में चेंज हो जाएगी इस फी फिर रा जो है इसके ऊपर तजदीद है ये फिर से ब्रेक हो जाएगी इन दो राओं के दरमियान एक अलिफ बढ़ा दिया जाएगा या लाम कलमा जो भी हो दो लामों के दरमियान एक अलिफ जैसे ऊपर था सिर्फ फर्क यह है कि भाई यहाँ जो है यस फारो यहाँ यस ये तो ये तो यहाँ मजदर में या जो है मुदारे ये मुदारे की अलामत मुदारे जो है इसको हटा दिया जाएगा हमजा वापस लाया जाएगा और फा के नीचे जेर और ये अलिफ जो है वो या में तब्दील किया जाएगा इस फी फिर रा दो बज गए इन दो के दरमियान अलिफ बढ़ा दिया जाएगा तो बनेगा इस फी रारुन इस्फीरारुन ठीक है इस्फी वहां था इब्यज़ यब्यज़ु क्या था इब्यज़ यब्यज़ु इब्यज़ाज़ुन तो यहाँ उस मजदर में जो यहाँ आप अगर आप देखेंगे इहमे रारुन इस मीम यानी तीसरे हर्फ जो है तीसरा हर्फ यहाँ मीम है इस मीम और इस आखिरी रा जो है इसके दरमियान एक या बढ़ा दी जाती है आप समझ रहे हैं जी सर जी सर चलिए मुश्किल हाँ नहीं आप बताइए कहाँ प्रॉब्लम कहाँ हो गई ये तो थोड़ा सा लगेगा आपको लेकिन यहाँ इस चीज को क्या करना है इसको क्योंकि ये रंगों के नाम है और ऐबों के नाम है तो इसको आप जरा एक दो याद करेंगे तो इंशाल्लाह उसके बाद आप आराम से करेंगे। आप ये देखिए मैं यहाँ वापस आऊंगा क्वेश्चन थ्री पर इहमर्रा पहला लेटर है अलिफ फिर है हाई जिसको उर्दू में हाई बोलते हैं फिर है मीम और फिर है रा तो अलिफ एक हो गया हा दो मीम तीसरा और रा जिसके ऊपर तजदीद है इसके दो तो ये पांच कलिम पांच हरूफ है इसके इस पांच हरूफ में क्या है कि भाई आखिरी हरूफ के ऊपर तजदीद है तो वो दो मुदगम हो गए हैं तो चार ही दिख रहे हैं चार ही दिख रहे हैं है ना तो अब यहाँ आएंगे आप मुजाहरे में अलिफ हटा दिया जाएगा और अलामत मुजाहरा या लगा दी जाएगी और कुछ नहीं सिर्फ ये कि आखिर में आपने यहाँ माजी के ऊपर जबर होती है मुजारे को पेश होता है वो तो आपको कायदा पता ही है इहमर्रा बन गया यह मर्र कोई जेर वेर नहीं है मजदर में जेर है मजदर में इस मीम के नीचे जेर आएगी यानी जो अगर असल में आप इसके डिक्शनरी में देखेंगे रूट वर्ड है हाई मीम रे हमर है ना तो ये मीम जो है इस मीम के नीचे जेर आएगी इस मीम के नीचे जेर है यहाँ मजदर में बाकी जो रा जो दो थे ये रा जिसके ऊपर तजदीद थी इसका इदगाम ब्रेक हो गया बीच में अलिफ आ गया बस इहमिरारुन अब आए यहाँ चौथे में यहाँ भी यही कायदा है इस फार
अलिफ सोद था अलिफ और रा, यहाँ आप देखे वहां था अलिफ हाई मीम रे चार या अलिफ हाई मीम तीन, यहाँ अलिफ सोद फा तीन, फिर ला आखिर में रा दो थे यानी तजदीद वाली रा, और यहाँ भी तजदीद वाली रा है, मगर तजदीद वाली रा और फा से फा के दरमियान एक अलिफ एक्स्ट्रा ऐड हो गई, एन कलमा के बाद एक एक अलिफ एक्स्ट्रा ऐड हो गई है। आप समझ रहे हैं ना, तो इसी अलिफ की वजह से, इसी अलिफ की वजह से मजदर में चेंज आ गई। जो इहमे रारुन था वो बन गया इहमी रारुन, मीम के बाद एक या ऐड हो गई, इस फीरारुन। मैं माने की तरफ ध्यान नहीं दे रहा हूं इस वक्त, मैं सिर्फ ये देख रहा हूं आप इसके बनाने का कायदा और इसको समझने की कोशिश कीजिए। जी सर, आप समझ रहे हैं ना, फिर आप देखेंगे माने में वो कहाँ लगेगा ये कहाँ लगेगा उसकी बात बाद में करेंगे। ये देखिए आप यहाँ जब ये पढ़ेंगे इहमर्रा यहमर्रो, सिर्फ आपने यहाँ अलिफ हटा दिया और अलामत मुजर्रा डाल दी तो बन गया। यहाँ भी ये कायदा है इसफार यसफारो, हमजा हटा दिया और यहाँ यानी उर्दू में कहेंगे अलिफ हटा दिया तो यहाँ अलामत मुजर्रा या डाल दी यसफारो, बाकी कुछ चेंज नहीं हो गया, कोई जेर जबर नहीं आ गई। सौद के ऊपर यहाँ भी जज्म थी तो यहाँ भी जज्म है, फा के ऊपर यहाँ भी जबर है यहाँ भी जबर है, इसके बाद यहाँ भी अलिफ है यहाँ भी अलिफ है, यहाँ भी रा के ऊपर तजदीद है और यहाँ भी रा के। अब माजी होने की वजह से यहाँ रा के ऊपर जबर है और मुजारा होने की वजह से यहाँ पेश है, बस इस फार यस फारो इस फीरारुन इस फीरारुन, और इसका मजद इसमें फाइल देखो मुह मर्रुन यहाँ आएगा मुस्फारुन, क्योंकि मुह अगर यहाँ मीम हाई मीम यहाँ मीम सोद फा, फिर यहाँ रा डायरेक्ट आ गई, यहाँ रा के से पहले एक अलिफ आ गया तो हो गया मुस्फारुन मुस्फारुन। इसी तरह है भाई इहमारुन इहमारुन मुजारा बनेगा यहमारुन यहमारो और मजदर बनेगा इहमीरारुन, बहुत अच्छा इहमीरारुन, और मजदर आएगा इस्मुल फाइल बनेगा मुहमारुन मुहमारुन। इसी तरह है इदहम इदहम, इसका मुजारा बनेगा यदहम, और मजदर बनेगा इदहीमाम इदहीमामुन, और इस्मुल फाइल बनेगा मुदहमुन, क्या बनेगा मुदहमुन। यहाँ पे हमारा टाइम भी खत्म हो गया और आज का लेक्चर हम यहीं पे खत्म करेंगे, कल इंशाल्लाह ताला हम क्वेश्चन नंबर 5 को ठीक ये करेंगे, क्या नाम है इंशाल्लाह 5 से करेंगे। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप क्वेश्चन नंबर 3 और 4 को दो बार फिर पढ़िए, बस सिर्फ दो बार आप इसको फिर पढ़िए तो इंशाल्लाह कल आपको आसानी होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।